मेटल माइंस रेगुलेशन के चैप्टर 15 के एक्सक्लूसिव एंड शॉर्ट फायरिंग के रेगुलेशन 167 मिसफायर्स में हम आज शुरू कर रहे हैं। साथियों, यह बहुत ही महत्वपूर्ण रेगुलेशन है। हर बार मिसफायर होल को डील करना बहुत खतरों से भरा होता है। इससे बचने के लिए इसमें जो प्रोविजंस दिए गए हैं उनको पालन करना बहुत आवश्यक होता है। परीक्षाओं में इससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। आइए उसी पर ध्यान केंद्रित करते हुए हम आपको वेलकम और स्वागत करते हुए शुरुआत करते हैं। माइनिंग क्लासरूम विद तुलसीदास विश्वकर्मा के अंतर्गत हमारा 27वां वीडियो माइनिंग एग्जामिनेशन 25। देखते हैं पहली स्लाइड। ब्लास्ट किए जाने वाले या फोड़े जाने वाले सारे के सारे शॉट्स अगर इलेक्ट्रिसिटी से ब्लास्ट किए जा रहे हैं, उस स्थिति को छोड़कर अगर उन्हें इग्नाइटर कार्ड के द्वारा ब्लास्ट किया जा रहा है तो उनकी गिनती ब्लास्टर के साथ साथ अन्य कोई सक्षम व्यक्ति जिसे सिर्फ इसी कार्य के लिए नियुक्त किया गया है या अधिकृत किया गया है के द्वारा भी की जाएगी, जब यह पूरा भरोसा हो जाए कि जितने भी शॉट्स हमारे सर्किट में थे पूरे के पूरे ब्लास्ट हो गए हैं। ब्लास्ट हो जाने के कम से कम 30 मिनट का समय व्यतीत हो जाने के बाद ही वहां कोई व्यक्ति ब्लास्टिंग हो गए क्षेत्र में प्रवेश कर सकता है या उसे प्रवेश करने की अनुमति दी जा सकती है। परंतु ऐसी किसी स्थिति में जहां पर इलेक्ट्रिसिटी से या बिजली से ब्लास्टिंग की गई हो, ऐसी ब्लास्टिंग हुए क्षेत्र में प्रवेश करने के समय को या टाइम को 30 मिनट से कम करके कम से कम 5 मिनट किया जा सकता है। परंतु यह समय इस समय की गिनती ब्लास्टिंग उपकरण से केबल को डिस्कनेक्ट करने के बाद से ही गिनी जाएगी। दूसरा पॉइंट, ब्लास्टिंग हो गए क्षेत्र में या स्थान पर मिसफायर हो जाने की स्थिति में उस स्थान तक पहुंचने वाले या जोड़ने वाले सारे प्रवेश स्थानों को बंद कर दिया जाएगा या प्रभावी रूप से फेंसिंग कर दिया जाएगा एवं वहां पर सिर्फ मिसफायर को ढूंढने या रिलीव करने या उसका निपटारा करने के कार्य के अलावा कोई भी अन्य कार्य वहां पर नहीं किया जाएगा एवं कोई अन्य व्यक्ति इस कार्य के दौरान या इस दौरान अचानक या धोखे से या अनजाने में वहां पर प्रवेश न कर जाए, इस बात का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा। परंतु ओपन कास्ट खदान की स्थिति में या ओपन कास्ट माइन में मिसफायर हो जाने पर मिसफायर के संभावित स्थान पर रेड फ्लैग या लाल झंडा लगाकर उस स्थान को आइडेंटिफाई कर देना या चिन्हित कर देना पर्याप्त होगा या सफिशिएंट होगा। वहां पर लाल झंडा लगाकर उसको अलग से चिन्हित कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट, किसी भी होल में मिसफायर हो जाने पर उस होल की स्टेमिंग की सामग्री को पानी या हवा के दबाव से या किसी अन्य साधन या अन्य यंत्र जो कि चीफ इंस्पेक्टर ऑफ माइंस के लिखित आदेश में बताई गई शर्तों और प्रारूपों के आधार पर अनुमति प्राप्त होगा के द्वारा भी किया जा सकता है। एवं मलमा या स्लज
साफ किए गए होल को दोबारा से चार्ज करके ब्लास्ट किया जा सकता है। चौथा पॉइंट, यदि कोई मिसफायर होल में डिटोनेटर के तार या फ्यूज भी हैं तो उन्हें उन तारों को या फिर उस फ्यूज को ब्लास्टिंग केबल के साथ धागे के द्वारा बांध दिया जाएगा या फिर कोई अलग से पहचान चिन्ह लगा दिया जाएगा या उसमें पहचान चिन्ह जोड़ दिया जाएगा। पांचवा पॉइंट, यदि कोई मिसफायर होल किसी गलत कनेक्शन या डिफेक्टिव केबल या क्षतिग्रस्त केबल के द्वारा हुआ है तो उस शॉर्ट होल को या केबल कनेक्शन को ठीक करके तुरंत ब्लास्ट कर लिया जाएगा। या जहां पर भी किसी होल को दोबारा चार्ज करके सब रेगुलेशन 3 के अंतर्गत डील किया गया है वहां उस स्थान के पास या उस मिसफायर होल के पास एक रिलीविंग होल किया जाएगा एवं ऐसा रिलीविंग होल की दिशा किसी भी स्थान पर पूरी लंबाई में मिसफायर होल से 30 सेंटीमीटर से कम की दूरी पर नहीं होगा एवं यथासंभव उसी ब्लास्टर की प्रेजेंस में या उपस्थिति में जिसके द्वारा या जिसकी ब्लास्टिंग में यह मिसफायर हुआ था किया जाएगा। छठवां पॉइंट, मिसफायर होल को रिलीविंग होल के द्वारा ब्लास्ट कर देने के बाद मिसफायर होल के भीतर के बारूद एवं डिटोनेटर को खोजने का कार्य ब्लास्टर या मैनेजर सर्टिफिकेट या फोरमैन सर्टिफिकेट धारक सक्षम व्यक्ति जिसे मैनेजर ने सिर्फ इसी कार्य के लिए नियुक्त किया है या अपॉइंट किया है कि व्यक्तिगत निगरानी में ब्लास्टिंग के बाद जो टूटा हुआ मटेरियल के भीतर की जाएगी। यदि अंडरग्राउंड खान की ब्लास्टिंग के दौरान मिसफायर का डिटोनेटर और एक्सप्लोसिव नहीं मिलता है ढूंढने से भी तो वे ऐसे सारे टब जिसमें यह मटेरियल लोड किया गया है उन्हें विशेष रूप से चिन्हित करके या मार्क करके सरफेस में लाया जाएगा एवं पुनः या दोबारा डिटोनेटर और एक्सप्लोसिव की ढूंढाई की जाएगी एवं इस सारी प्रोसेस में इस बात का पूरा ध्यान रखा जाएगा कि बारूद को या और स्टोन या डेब्रिस के मटेरियल के भीतर ढूंढने
और लोड करने के दौरान कोई भी टूल्स या उपकरण का प्रयोग नहीं किया जाएगा। 7वां पॉइंट, यदि कोई मिसफायर होल सब रेगुलेशन 5 या 5 और 6 की पूरी प्रक्रिया को करने के बाद भी नहीं निकलता है तो उसे फिर से वही प्रक्रिया के द्वारा निकालने की कोशिश की जाएगी तथा ऐसे होल को लकड़ी के ढक्कन या वुडन प्लग के द्वारा सील कर दिया जाएगा एवं उस वुडन प्लग या लकड़ी के ढक्कन को ब्लास्टर या माइनिंग ऑफिशियल या कोई ऐसा अधिकृत व्यक्ति या ऑथराइज्ड पर्सन जिसे खान के प्रबंधक द्वारा इसी कार्य के लिए अधिकृत किया गया है, वही आदमी इस प्लग या ढक्कन को हटाएगा या हटाने की कोशिश करेगा। 8वां पॉइंट, ऐसी स्थिति में जहां पर ढूंढने से भी मिसफायर नहीं मिलता है या मिसफायर शॉट रिलीवर होल लगाने के बाद भी नहीं निकल पाता है या दोबारा ब्लास्ट करने के बाद भी नहीं निकलता है, तो ब्लास्टर अपनी शिफ्ट के अंत में माइन छोड़ने के पहले मिसफायर होने और उसे रिलीव करने में असफल होने की सूचना अपने उत्तरवर्ती या रिलीवर ब्लास्टर या अन्य कोई ऑफिशियल जो उससे चार्ज ले रहा है को देगा एवं एक बाउंड पेज बुक जो सिर्फ उसी कार्य के लिए बनाई गई है, उसके भीतर ऐसे मिसफायर जो संदिग्ध हैं या संभावित हैं को दर्ज करेगा या लिखेगा एवं उसे रिलीव करने वाले या आने वाले ऑफिशियल भी या ब्लास्टर जो उससे चार्ज ले रहा है उस पर अपने हस्ताक्षर करेगा और बाद में उस पर क्या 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 क्या, क्या कार्रवाई की गई, उस चार्ज में मिले मिसफायर को डील करने के लिए उसका पूरा विवरण दर्ज करके अपने हस्ताक्षर करेगा। 9वां पॉइंट, यदि आने वाले ब्लास्टर को या जिसने चार्ज लिया है उस ब्लास्टर को पिछली शिफ्ट के द्वारा बताए गए स्थान पर अगर मिसफायर मिल जाता है तो वह उसे ब्लास्ट कर देगा। यदि बताए गए स्थान पर काफी गहनता के साथ मिसफायर को ढूंढने के बाद भी या इंस्पेक्शन करने के बाद भी ब्लास्टर या अन्य कोई सक्षम व्यक्ति जिसे मैनेजर जो कि मैनेजर सर्टिफिकेट, फोरमैन सर्टिफिकेट धारक होगा, वह जिसे सिर्फ इसी कार्य के लिए नियुक्त किया गया है, उन्हें मिसफायर नहीं मिलता है और वे काफी ढूंढने के बाद संतुष्ट होकर
यह कह सकते हैं कि यहां पर मिसफायर नहीं है और उस स्थान पर दोबारा होल लगाने की या ड्रिलिंग चालू करने की परमिशन दे सकते हैं या ड्रिलिंग चालू करा सकते हैं। यह मिसफायर का वीडियो यहीं खत्म होता है और हमारा अगला वीडियो कोल माइंस रेगुलेशन 204 मिसफायर्स पर ही होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। हो सके तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, फॉरवर्ड जरूर कर दें। धन्यवाद, थैंक यू, शुक्रिया, नमस्कार।